Hello everybody, good evening and welcome to Talking Textbooks Quota Live. This is Dr. Gitanjali Sharma, your biology faculty, here again on this platform to guide you throughout with one more yet another interesting session. ठीक है, so हम आगे बढ़ते हैं बच्चों. TTB के platform के बारे में सबको पता ही है. You get on like you know you keep on getting the information from everybody here, isn't it? We get you prepared for your school examinations from class 6 to 10th. ठीक है, फॉर योर ओलंपियाड 6th, 7th and 8th स्टैंडर्ड्स. ओके, एंड देन फॉर सम रियली अमेजिंग एग्जामिनेशंस. कौन कौन से हैं वो? NTSC, NSC JS एंड PRMO. सो यू कैन स्टार्ट योर प्रिपरेशंस विद अ लीप ऑफ फेथ ऑन TTB एंड ट्रस्ट मी योर expectations would be more than fulfilled. All right, theek hai. So this is the team of TTB promising you the best in your journey. And definitely, I know har kisi ko pata hai hai. Ye sare faces, chehre jaane maane hain aap logon ke liye, theek hai. But jo log naye hain, so here I welcome you to Talking Textbooks Quota Live. And this is our superb team. Okay, and then this is something about me, myself, Dr. Gitanjali Sharma. I think most of you know me, right? ठीक है, जो नहीं जानते हैं, so that was my, this is something, my very brief introduction here. Okay, so now this is something very important for the people who are new and जो लोग पुराने हैं. Again, I am repeating it for you in case किसी को कोई information miss हुआ हो. Guys, this is the Telegram handle of TTB, जहाँ पे you get links for the sample material which is being provided for you guys from the team of TTB. In case if you feel interested, you can just have go and have a sneak peek at that. Okay, you should. And in case अगर आप interested हैं TTB का material buy करने में, if you feel it's good for you, helpful for you, which is definitely there. Okay, so you just can go there and visit it. Okay, and agar aapko acha lagta hai, you can फटाफट go to www.talkingtextbooks.in and then जो ये आपको दो यहाँ पे बड़े बड़े boxes दिख रहे हैं. Okay, so these are two sort of a packages for you guys. Whatever interests you, whatever you feel like going for, you can just click on the buy now, and then you've got every possible mode of payment starting from the credit card, your debit, your net banking and wallets. All right, so agar aapko acha lagta hai, you can just buy it over here. Theek hai, so bachcho, ye information aisa hai ki jo log naye hain unke liye specially hai. Aur in case kuch bhi purane students hai hamare, agar if they have not gone for it, you can just go and aaj hi jaake aap isko visit kar sakte hain. At least I think सैम्पल देखने में क्या जाता है, राइट? हो सकता है कि आपको कुछ ज़्यादा ही प्रॉमिसिंग लगे, विच एब्सोल्युटली इट इज़, बट देन अगेन यू शुड ऑलवेज गो एंड चेक इट आउट. ओके, सो मूविंग अहेड, नाउ द कार्डिनल प्रॉमिस, राइट? द वेरी रिचुअल एट TTB क्लासरूम्स. ओके बच्चों, आई ऑलवेज से दैट यू नो वी शुड ऑलवेज प्रॉमिस आर सेल्व, नॉट टू एनीबडी एल्स बट टू आर सेल्व, एंड दैट इज वॉट आर कार्डिनल प्रॉमिस इज ऑल अबाउट, राइट? प्रॉमिसिंग टू सेल्फ, बींग अ वेरी वेरी स्मार्ट स्टूडेंट, बींग एन अटेंटिव स्टूडेंट, सो दैट वी कैन बिकम एक्सट्रीमली स्मार्ट, राइट? माई स्टूडेंट्स ऑलरेडी आर. But then again, moving ahead with the ritual, there we go. I promise to listen to the complete lecture and make proper notes of it so that I can become a smart student. ठीक है, मुझे पता है आप लोग already हो, but then again, ठीक है, हमें जैसे हम सुबह शाम भगवान को you know हमें उठ के याद करना चाहिए, so similarly it gives us strength, isn't it? So whenever we are making promise to self and that too by heart, okay, that gives us that strength, that energy, that yes we can be and we can do it, right? So बच्चों, last lecture में we studied about the 4R principle, right? And I hope aap sabne revision kiya hoga, which I must again repeat that it's very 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 important. Okay, kisi bhi class ke baad at least ek bar agar aap nazar bhi ghuma lete ho na ki humne kya padha hai, so that would really help you in retaining that all, right? So moving to the topic back again, we studied about the 4R principle. ठीक है, दैट इज योर रिड्यूस, रीयूज, रीसाइकल एंड रिकवर. नाउ आई एम नॉट गोना
repeat the entire theory since we've got some other interesting topics as well today, which is the management of waste. आज हम देखेंगे बच्चों की waste को different different types की waste को manage कैसे कर सकते हैं, right? थोड़ा बहुत हमने last class में भी देखा था, but then again यहाँ पे we look कि और ज़्यादा यहाँ पे हम क्या add up कर सकते हैं, बच्चों manage करना waste को, right? For the sake of humanity, for the sake of our environment, our hygiene, cleanliness, being disease free, okay, being absolutely healthy is very very important, right? ठीक है, तो यही चीज आज हम यहाँ पे जो है डिस्कस करेंगे, ठीक है, क्या करेंगे, डिस्कस करेंगे, ऑल राइट. सो आपको इतना तो आइडिया लग गया है कि वेस्ट होता क्या है और इतना सारा वेस्ट एक्चुअली प्रोड्यूस होता ही क्यों है, राइट. व्हाट इज वेस्ट एंड व्हाई इज इट प्रोड्यूस, सो दिस इज समथिंग वी हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड इन द प्रीवियस लेक्चर, इजंट इट. ऑल राइट, आज हम देखेंगे बच्चों, ठीक है, कि एग्जैक्टली हम रिसाइकलिंग में क्या क्या कर सकते हैं, व्हाट ऑल कैन बी डन, राइट. So let me just forward these slides for you. Yeah, so this was the last part जो मैंने आपको बताया, the 4R principle, which is reduce, reuse, recycle and recover. और आज हम लोग पढ़ने वाले हैं क्या, about the management of waste in further detail. ठीक है, further आगे हम पढ़ेंगे इसके बारे में, ठीक है. So starting from the very first slide, ठीक है, हमें पता है 4R principle क्या है, कैसे कैसे थोड़ा बहुत मैनेज करना है, we study, then the learning outcomes would be, आज देखेंगे हम अच्छे से कि कैसे कैसे हम वेस्ट को रिसाइकल कर सकते हैं. दूसरा, the most important thing is, बच्चों individually what role can we play in our societies for the waste management, right? And then जो हमारे म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशंस होते हैं, बड़ी बड़ी हमारी ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं, उनका क्या इसमें रोल हो सकता है, ठीक है ना. मूविंग अहेड, वी विल स्टडी द रिसाइकलिंग ऑफ वेस्ट. सबसे पहले बच्चों, बायोडिग्रेडेबल वेस्ट. आई होप एवरीबॉडी इज एक्वेंटेड विद व्हाट द टर्म बायोडिग्रेडेबल इज ऑल अबाउट. बायोडिग्रेडेबल मतलब कि वो सारा मैटर जो कि हमारे एनवायरनमेंट में बायोडिग्रेड हो सके, यानी कि माइक्रो ऑर्गेनिजम्स उसको चबा के और डीकम्पोज कर सके, छोटे छोटे पीसेस में जो कन्वर्ट हो सके, उसको बायोडिग्रेडेबल बोला जाता है, राइट. ठीक है, एंड नॉन बायोडिग्रेडेबल क्या, जो कि डीकम्पोज नहीं हो सकता है, राइट. ठीक है, सो यहाँ पे सबसे पहले हम बात करेंगे बायोडिग्रेडेबल वेस्ट के बारे में. सबसे पहला उसमें क्या आता है बच्चों, पेपर. व्हाई पेपर, द वेरी फर्स्ट थिंग वी आर डिस्कसिंग. बच्चों वी नो वेरी वेल कि हमारा जो ये वेस्ट होता है ना, उसमें मैक्सिमम क्या होता है आपका, ये ठीक है, पेपर है. कितना सारा पेपर हम लोग जनरेट करते हैं, सो मच अमाउंट ऑफ वेस्ट वी आर जनरेटिंग, इजंट इट. इतने सारे स्कूल में एग्जामिनेशंस में, ठीक है, एग्जामिनेशंस तो फिर हम लोग ये भी बच्चे कुछ सोच रहे होंगे, एग्जामिनेशंस होनी नहीं चाहिए, इतना पेपर वेस्ट होता है, राइट. ठीक है ना. सो व्हाट वी आर डूइंग इज वी आर प्रोड्यूसिंग सो मच अमाउंट ऑफ वेस्ट, इजंट इट. हमारी इंडस्ट्रीज में पेपर का यूजेज, ठीक है, हमारे स्कूल्स में, ऑफिसेज में, हर चीज तो पेपर पे होती है ना. ठीक है, सो वॉट एग्जैक्टली इज हैपनिंग हियर. इतना सारा जो ये प्रोडक्शन हो रहा है, तो हम इसको रिसाइकल कैसे कर सकते, कैन वी एक्चुअली रिसाइकल पेपर. यस, वी कैन रिसाइकल द पेपर. कैसे कर सकते हैं, जैसे मान लो अगर हम अब एक पर्टिकुलर प्लेस की बात करते हैं, ठीक है बच्चों, वॉट वी कैन डू इज उस पेपर को हम लोग क्या कर सकते हैं, सबसे पहले पानी में हम सोक करेंगे बहुत सारा पेपर, ठीक है. उसके बाद उस पानी को हम लोग सीव करके एक जगह पर, ओके, ऑन एनी नेट और मैश सीवर, जैसे कि जो और एक्सेस पानी है वो निकल जाए, ठीक है. देन एक डैम्प क्लोथ, सूखे हुए कपड़े से उसको थोड़ा सा हम और सुखा देंगे, उसको और सूखने के लिए रखते हैं, ठीक है. ये रखने के बाद बच्चों वो पेपर जो है कंपैरेटिवली कैसा, थोड़ा पेस्ट लाइक कंसिस्टेंसी में आ जाता है, राइट. देन यू कैन यूज इट इन डिफरेंट पर्पजेज. आप अच्छे अच्छे पैटर्न्स बना सकते हो, राइट. कोई भी ग्रीटिंग कार्ड उससे बना सकते हो, कोई और अगर आपको डेकोरेटिव आइटम बनाना है आप वो बना सकते हो, लॉट मेनी थिंग्स, इजंट इट. सो अल्टीमेटली क्या हो रहा है, हम उसको रिसाइकल कर रहे हैं, ठीक है. एंड यू शुड ऑल्सो ट्राई, ट्रस्ट मी, आई हैव डन इट ऑन माई ओन. मैंने आई थिंक शायद मैं रही हूँ, मे बी क्लास आई वॉज इन मे बी
सेवेंथ और एट्थ समथिंग लाइक दैट आई रिमेंबर स्टिल व्हेन मी एंड माय ब्रदर ठीक है हम दोनों ने ये चीज ट्राई किया था लाइक वी सॉ इट समवेयर ओके देयर वाज अ चैनल आई थिंक शायद अभी भी आता होगा आप लोग शायद देखते होंगे पोगो राइट या सो पोगो पर कुछ क्राफ्ट से रिलेटेड देयर वाज अ वेरी गुड सीरियल विच यूज टू कम देयर शायद हाँ कुछ ऐसा एक आता था कुछ प्रोग्राम ओके एंड उस पर ना ऐसे ही अलग अलग चीज़ें यू नो बेस्ट आउट ऑफ वेस्ट हमें बनाना सिखाते थे राइट सो दिस इज समथिंग विच मी एंड माई ब्रदर ट्राइड एंड ट्रस्ट मी इट वर्क्स अमेजिंग सो इट्स फन इन फैक्ट ओके सो ये रिसाइकलिंग तो हो ही गया एंड साथ में इट्स फन ओके सो आप उसका यहाँ पे इस तरीके से यूज कर सकते हो ऑल राइट देन कम्स योर फार्म वेस्ट बच्चों फार्म वेस्ट वी नो देखो हम ये चीज़ जानते हैं इंडिया में इंडिया का जो 70% यू कैन से इकोनॉमी है पॉपुलेशन है किस पे डिपेंडेंट है आपका फार्मिंग ठीक है क्रॉप्स इसलिए बोलते हैं ना जैसा अभी हमारा करेंटली जो फार्मर प्रोटेस्ट चल रहा है दिल्ली में इतना ज़्यादा किस लिए चल रहा है ठीक है सो ऑल दीज थिंग्स सी बिकॉज इट स्टैंड्स अ लॉट बहुत सारे लोग हैं हमारे जिनका अपना ऑक्यूपेशन भी इस पर डिपेंड करता है क्यों बिकॉज ऑफ सच अ वर्क इजंट इट देखो तो क्या होता है ना हमारे फार्म से बहुत सारा वेस्ट प्रोड्यूस होता है ठीक है यू गेट काउ डंग यू गेट लॉट मच ऑफ यू नो गंदगी बहुत ज़्यादा हो जाती है जो हम लोग हमारे जानवर इतनी गंदगी कर देते हैं ठीक है चारा होता है उनका राइट सो ये सारी की सारी चीज़ें जो हैं आपके गंदे पत्ते और खाना लेफ्ट ओवर ये सब सो बेसिकली बच्चों क्या होता है ना इतना सारा अगर मैं पर्टिकुलरली यहाँ बात करूँ ठीक है तो आपको यहाँ पे करना क्या होता है व्हाट इज बीइंग डन हियर इज दैट उस गोबर को ठीक है हम किस में यूज में ले सकते हैं एक रिन्यूएबल रिसोर्स बनाने के एंड दैट इज योर गोबर गैस ठीक है जिसको हम लोग क्या बोलते हैं गोबर गैस या फिर बायोगैस ऑल राइट क्या बोला हमने उसको बायोगैस जस्ट अ मिनट हियर इट गोज योर गोबर गैस और योर बायोगैस प्लांट्स बच्चों ये इतना अच्छा इन्वेंशन है ना मतलब इट्स सो इनोवेटिव कि जितना भी काउ डंग है उसको आप एज अ फ्यूल बनाने के लिए यूज में ले सकते हो ठीक है सी व्हाट हैपेंस इज कि बहुत सारा गोबर जब इकट्ठा हो जाता है ना तो बायोगैस प्लांट्स होते हैं हमारे क्या होते हैं बायोगैस प्लांट्स व्हाट आर दे कॉल्ड एज बायोगैस प्लांट्स ऑलराइट जैसे आप यहाँ पे एक इमेजरी देख रहे हो ना दिस वन ठीक है सो इस तरीके से हमारे बायोगैस गैस प्लांट्स होते हैं ठीक है बच्चों बायोगैस क्या होती है बायोगैस में बायोगैस बेसिकली मीथेन कौन सी गैस होती है मीथेन नाम की एक गैस होती है मीथेन प्लस कार्बन डाइऑक्साइड CO2 का क्या होती है कॉम्बिनेशन होती है क्या होती है कॉम्बिनेशन होती है बायोगैस ऑलराइट सो व्हाट हैपन्स योर इज मीथेन जो होती है ना बच्चों दैट इज एन इनफ्लेमेबल गैस क्या होती है इनफ्लेमेबल गैस ऑलराइट सो इसको बायोगैस को यूज कैसे किया जाता है घरों में एज अ इनफ्लेमेबल मटीरियल यानी कि कुछ भी खाना बनाने के यूज में जो है यू नो गैस ऑन करने के लिए चूल्हे में जो है चूल्हा मतलब कि गैस का चूल्हा ठीक है उस तरीके से बायोगैस का यूटिलाइजेशन कर सकते हैं सो सी हाउ ब्यूटिफुली दिस वेस्ट कुड बी मैनेज्ड इतना सारा काउ डंग जो कभी एज अ लिटर हो उससे बेटर है हमने उसका कैसे यूज लिया इस तरीके से इजंट इट दिस इज सच अ गुड इन्वेंशन दूसरा बायोगैस का सबसे अच्छा पॉइंट क्या है बच्चों दिस इज अ रिन्यूएबल सोर्स ऑफ एनर्जी व्हाट इज इट रिन्यूएबल सोर्स ऑफ एनर्जी यानी कि बार बार इसको क्या किया जा सकता है रीयूज इट कैन बी रिन्यूड बैक एंड अगेन ओके सो दिस वॉज ऑल अबाउट योर बायोगैस फार्म वेस्ट कैसे मैनेज किया जाता है इस तरीके से जितना भी कचरा होता है काउ डंग के अलावा भी जैसे बचा हुआ चारा राइट पुराने आपके ऑर्गेनिक वेस्ट सब्जियों के देन योर फ्रूट पील्स ठीक है सबको इकट्ठा करके आप क्या करते हो उसका एक स्लरी बनाते हो स्लरी यानी कि एक मिक्सचर बनाते हो इस तरीके से उसको क्या बोलते हैं हम लोग बायो स्लरी ऑल राइट ठीक है और जब उसको आप ट्रीट करते हो ना क्या करते हो ट्रीट करते हो तो उसमें से ये दो गैसेज लिबरेट होती हैं क्या लिबरेट होती हैं ये दोनों गैसेज मीथेन एंड कार्बन डाइऑक्साइड राइट ठीक है सो उसमें मीथेन जो होती है इट कंसिस्ट ऑफ योर 55-75% पार्ट है ना एंड देन दिस इज इनफ्लेमेबल यानी कि आग पकड़ने वाली गैस होती है तो क्या होता है दिस कैन बी यूज्ड इन योर हाउसहोल्ड्स राइट और ये गांवों में अगर आप जाओगे ना तो यूज भी होती है घरों में ठीक है तो
एक्सेलेंट सोर्स, ठीक है, एन एक्सेलेंट वे ऑफ रिसाइकलिंग. देन कम्स योर फ्लाई ऐश. बच्चों अगर मैं बात करूँ पॉल्यूशन की, राइट, फ्लाई ऐश क्या होता है, जो हमारे इंडस्ट्रीज होती हैं, ठीक है, इंडस्ट्रीज में बड़ी बड़ी चिमनीज होती हैं, इजंट इट, बहुत बड़ी बड़ी चिमनीज होती हैं, उनके जो चिमनीज में ब्लैक कलर का एक सब्सटेंस इकट्ठा हो जाता है, ठीक है, जो धुआं बाहर निकलता है ना, तो उससे क्या होता है, ब्लैक कलर का अंदर सब्सटेंस इकट्ठा हो जाता है, उसको बोला जाता है फ्लाई ऐश. अब उससे क्या कर सकते हैं अपन, ब्रिक्स कंस्ट्रक्ट कर सकते हैं. व्हाट कैन वी डू इज जनरेटेड, ठीक है, तो हम लोग उनसे, जस्ट अ मिनट, वी कैन कंस्ट्रक्ट ब्रिक्स, ठीक है. ये ब्रिक्स से क्या होता है ना बच्चों, ये ब्रिक्स की वजह से, जस्ट अ मिनट, ये ब्रिक्स की वजह से व्हाट यू कैन डू इज इनको हम लोग यूज कर सकते हैं फिर हमारे डिफरेंट डिफरेंट कंस्ट्रक्टिव मेथड्स में. एंड डू यू नो दैट ये ब्रिक्स जो होती हैं कंपैरेटिवली, जो लाल कलर की हम ईंटें देखते हैं जो क्ले से बनती हैं या फिर दूसरी मिट्टी से बनती हैं, उनसे मच बेटर होती हैं. तो सी हमने किस तरीके से उसका यूटिलाइजेशन किया फ्लाई ऐश से, इस तरीके से, राइट. सो इट हेल्प्स, ये एक तरीके का क्या हो गया, ये क्या हो गया, एक तरीके का, एक तरीके से हमने उसको क्या कर दिया, रिसाइकल, एंड अल्टीमेटली हमने इसको वापस से यूज कर लिया, राइट. देन कम्स द रिसाइकलिंग ऑफ नॉन बायोडिग्रेडेबल वेस्ट, यानी कि वो वेस्ट जिसको कि हम लोग जो है छोटे छोटे जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं उसको डिकम्पोज नहीं कर सकते हैं, राइट. अब बच्चों बात यह है कि हमारे जो एनवायरनमेंट है उसको पल्यूट करने वाले ऐसे बहुत सारे सब्सटेंसेस, सबसे कॉमन एग्जांपल अगर मैं लूँ तो प्लास्टिक, राइट. प्लास्टिक कांट बी डिकम्पोज, राइट, उसको डिकम्पोज नहीं किया जा सकता. देन देयर लाइक मेटल कैंस एंड बहुत सारी चीज़ें होती हैं, है ना. सो व्हाट वी कैन डू इज हम लोग उनका किस तरीके से फिर रिसाइकलिंग करते हैं, राइट. सो दैट इज ऑल वी कैन स्टडी हियर, ठीक है. यही चीज हम पढ़ेंगे कि द यूज्ड कैंस बॉटल्स एंड बॉक्सेस कैन बी यूज्ड टू स्टोर डिफरेंट आइटम्स एट आवर होम्स और इन द ऑफिसेस. तो इसका हम लोग क्या करते हैं ना बच्चों कि इन सारी चीज़ों को जो भी जिनको हम लोग रिसाइकल नहीं कर सकते, मतलब जो नॉन बायोडिग्रेडेबल चीज़ें, उनको हम लोग क्या करते हैं, हमारे घर के बाहर हर एक गली में, यू नो दैट कबाड़ी वाला कम्स, इजंट इट, कौन आता है, कबाड़ी वाला, यानी कि कम्युनिटी, एक इस तरीके से वैन आती है, राइट. सो यू आर सपोज टू थ्रो दैट एंटायर वेस्ट देयर, ठीक है. तो वॉट वुड बी डन देन एंड देयर इज आफ्टर दैट दे विल सेपरेट दैट एंटायर वेस्ट, राइट. वो अपने आप जाके एक बड़ी जगह डंप होता है, देन दे सेपरेट दैट वेस्ट सॉलिड में, ठीक है, लिक्विड में, कौन सा हम लोग बायोडिग्रेड कर सकते हैं, कौन सा नॉन बायोडिग्रेडेबल है, देन दे इज सेपरेटेड एंड देन उसके बाद इसको प्रोसेस किया जाता है, राइट. द यूज्ड आइटम्स शुड बी सोल्ड टू कबाड़ी वाला, देन ही कैरीज द नॉन बायोडिग्रेडेबल आइटम्स टू द फैक्ट्रीज फॉर रिसाइकलिंग. ऑलराइट, सो हियर आई विल सेलेक्ट अ पेन, जस्ट अ मिनट. Yeah, ठीक है. Then the waste materials can be recycled for making different usable items at home itself. For example, a cracked plastic mug can be used as a pencil holder. Best example of best out of waste. All right, बच्चों कभी कभी क्या होती है, जैसे मैं अगर आपको अपना एक एग्जाम्पल बताऊँ, वॉट आई डिड वंस वॉज कि मम्मा की जो लाइक मेरी मम्मा की जो उनकी अनयूज्ड बैंगल्स थी जो बहुत पुरानी हो गई थी, शी वॉज अबाउट टू थ्रो देम. वॉट आई डिड वॉज लाइक, इवन यू कैन ट्राई दिस एक्टिविटी, सुपर फन और बहुत सुंदर भी बनता है. सो आई मेड अ पेन स्टैंड आउट ऑफ इट, ठीक है. एक कार्डबोर्ड आप नीचे लोगे, उसके ऊपर वन बाय वन वट यू डू कीप ऑन स्टिकिंग दोज बैंगल्स, ओके. सो सी यू गेट अ वेरी गुड पेन स्टैंड, राइट. फिर इस तरीके से आप कुछ भी डेकोरेटिव बना सकते हो, इजंट इट. सो बेसिकली वहां पे आप क्या कर रहे हो, जो नॉन बायोडिग्रेडेबल आइटम्स हैं, प्रोडक्ट्स हैं, उनका आप इस तरीके से यूज कर रहे हो, ठीक है, है ना. सो यहाँ पे एग्जाम्पल किसका दिया हुआ है, क्रैक्ड प्लास्टिक मग कैन बी यूज्ड एज अ पेन पेंसिल होल्डर. सो सिमिलरली यू कैन मेक एनीथिंग, राइट. अपने क्रिएटिव आइडियाज लगाओ एंड एवरीथिंग इज पॉसिबल, राइट. अब बच्चों सबसे अच्छा एग्जाम्पल, द बेस्ट एग्जाम्पल योर, लेट मी शो यू दिस, ओके. द बेस्ट एग्जाम्पल योर इज दिस, द रॉक गार्डन इन चंडीगढ़. अगर किसी ने विजिट नहीं किया है तो इट्स अ प्लेस यू मस्ट विजिट, राइट. अभी तो बिल्कुल नहीं, अभी तो घरों में रहो, सेफ रहो, ठीक है. सो सिंस दिस पैंडेमिक इज गोइंग ऑन, सो वी मस्ट स्टे एट आवर प्लेसेस एज मच एज पॉसिबल. एंड गाइज
टेक एज मच प्रिकॉशंस एज यू कैन, राइट, है ना, सबको पता ही है क्या प्रिकॉशंस लेने हैं, ठीक है। और तो बैक टू द टॉपिक, दिस रॉक गार्डन, ठीक है, ये रॉक गार्डन जो है ना बच्चों, दिस इज लाइक वन सच अमेजिंग थिंग। किसने बनाया था? नेक चंद जी ने। किसने बनाया था? नेक चंद जी, ओके। उन्होंने क्या किया था कि बहुत अलग अलग तरीके के जो नॉन बायोडिग्रेडेबल मटेरियल्स होते हैं ना, जैसे यू कैन से लाइक प्लास्टिक्स, ओके, प्लास्टिक्स, ओके, बॉटल्स, बैंगल्स, ठीक है, बॉटल्स, यू गॉट बैंगल्स, ठीक है, ग्लास पीसेस, ग्लास पीसेस एक्सेट्रा एक्सेट्रा, ओके। तो देखो ये सारा का सारा जो भी हमने यहाँ पे लिखा, जिसको मैंने यहाँ पे डिस्क्राइब किया, दे ऑल आर नॉन बायोडिग्रेडेबल, इज़न्ट इट, इनको बायोडिग्रेड नहीं कर सकते। तो उन्होंने क्या यहाँ पे दिमाग लगाया कि क्यों ना एक ऐसा गार्डन बनाया जाए जहाँ पे ये सारी चीज़ों का यूटिलाइजेशन हो जाए, ठीक है, एनवायरमेंट पोल्यूट भी ना हो, प्लस देखो एज अ टूरिस्ट स्पॉट वो कन्वर्ट हो गया। सो रॉक गार्डन इज वन सच अमेजिंग एग्जाम्पल गाइज, ठीक है, जिसको कि इस तरीके से बनाया गया कि वहाँ पे सारी की सारी चीजें बेस्ट आउट ऑफ वेस्ट है। आई मीन लाइक वहाँ का झरना अगर कुछ बना हुआ है, लाइक वाटरफॉल वहाँ पे, सब कुछ लाइक जैसे यहाँ पे की इमेज बना हुआ है ना, जहाँ पे ये इस तरीके के स्क्रिप्चर्स जो बने हुए हैं, एवरीथिंग इज बेस्ट आउट ऑफ वेस्ट, अमेजिंग अमेजिंग इनिशिएटिव, प्लस उनका जो इनोवेशन है दैट इज जस्ट सुपर्ब, राइट, इजंट इट। और इस तरीके से जो है एनवायरनमेंट भी पोल्यूट नहीं हुआ एंड इट बिकेम सो ब्यूटीफुल, काफ़ी लोग विजिट करते हैं, इफ इन केस यू गेट टू गो टू चंडीगढ़, ओके, मस्ट विजिट, राइट। देन द वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्लास्टिक, बच्चों ये तो जो है इफ आई टेल यू बिल्कुल हॉट टॉपिक है, बिल्कुल, आई मीन बिल्कुल, मतलब इस तरीके का कि यू नो प्लास्टिक्स पे बैन हमने बहुत बार सुना है, इजंट इट, गवर्नमेंट बहुत ज़्यादा इस चीज़ पे फोकस करता है दैट प्लास्टिक्स मस्ट बी बैंड, इजंट इट, ठीक है। सो बेसिकली अगर हम इन जनरल बात करें बच्चों, तो प्लास्टिक हमारे लिए बून भी है लेकिन एक कर्स भी है। सो यहाँ पे है प्लास्टिक बून और कर्स, तो सी इट्स लाइक बोथ, है ना, इट्स लाइक बोथ। वाई, देखो प्लास्टिक्स बच्चों अगर हम आज बात करते हैं तो सी ऑलमोस्ट हर जगह हमारे डे टू डे लाइफ में हम प्लास्टिक यूज करते हैं, हमारे लंच बॉक्सेस दे कैन बी प्लास्टिक, दे आर मेटालिक एज वेल बट देन प्लास्टिक बहुत ज़्यादा होते हैं, ठीक है, हमारे पेन होल्डर्स, हमारे पेन्स, राइट, हमारे आई थिंक फोन्स में यूज हो रहा है, हमारे व्हीकल्स में यूज हो रहा है, सो इट इज़ लाइक वन ऑफ द हाईली हाईली यूज मटीरियल इन द वर्ल्ड, इजंट इट। और इसका एक ड्रॉबैक या सेटबैक जो है बच्चों वो क्या है कि इट कैन नॉट बी बायोडिग्रेडेड, ठीक है, और इसके यूजेज पे थोड़ा गवर्नमेंट ने रेस्ट्रिक्शन इसलिए भी किए हैं बिकॉज लोग क्या करते हैं, प्लास्टिक बैग्स का यूज़ करते हैं, सब्जी ला रहे हैं हम या फिर कुछ और मटीरियल लेकर आ रहे हैं, शॉपिंग पे जा रहे हैं, सो यू नो प्लास्टिक लाइक इज़ लाइक एवरीवेयर, हर जगह छाया हुआ है ये, है ना। सो what happens is it creates a lot of pollution, isn't it? Then दूसरा animals, हम देखते हैं कहीं पे भी कचरा पड़ा हुआ है, उसके अंदर कुछ खाने का material है या कुछ भी ऐसा है, तो गाय भैंसे क्या करती हैं, दूसरे जानवर लोग क्या करते हैं कि वो उसके साथ साथ वो उस टेस्ट में पूरा प्लास्टिक को खा जाते हैं, एंड दिस लीड्स टू देयर हैम्परिंग इन द डाइजेशन प्रोसेस, चोकिंग ऑफ देयर डाइजेस्टिव ट्रैक्ट, एंड अल्टीमेटली व्हाट हैपेंस इज दे डाई, इजंट इट, मर जाते हैं। सो इन्वायरमेंट को ये इस तरीके से नुकसान भी पहुंचा रहा है, हालांकि इट्स हेल्पिंग अस एज वेल, ठीक है, इट्स अ बून, बट देन अगेन इज अ कर्स एज वेल, इजंट इट, एन्वायरमेंट तो पोल्यूट हो ही रहा है ना, ठीक है। सो टुडे इट इज डिफिकल्ट टू इमेजिन अ लाइफ विदाउट प्लास्टिक, टॉयज, शूज, योर टूथ ब्रशेज, बॉटल्स, पेन्स, बैग्स, बकेट्स, कंटेनर एंड पता नहीं कितनी सारी चीजें जो हैं, ठीक है। सो ये हमारे इतने ज़्यादा यूज़ में है जिसकी लिमिट नहीं है। सो बेसिकली प्लास्टिक से क्या हुआ है ना कि मेटल की चीज़ों का काफ़ी एक्सटेंड तक जो है यूज़ रिड्यूस हो गया है, इजंट इट, ठीक है। सो इट्स लाइक मेटालिक चीज़ें कम यूज़ हो रही हैं, तो इट्स प्रूफ टू बी अ गुड बून फॉर अस एज वेल, बट देन अगर हम दूसरी ही जगह बात करें तो प्लास्टिक इज प्रूविंग टू बी अ कर्स, ठीक है, प्लास्टिक इज प्रूविंग टू बी अ कर्स, proving to be a curse. क्यों? What are the reasons? सबसे पहला बड़ा reason तो बच्चों ये है कि ये non biodegradable है, ठीक है, और जो भी चीज़ non biodegradable है that means वो decompose नहीं हो पा रही है, तो it's some of the other ways polluting the environment, isn't it? So सबसे बड़ा problem है ये non biodegradable है, ठीक है,
cannot be degraded, okay? Then दूसरा क्या है कि बहुत ज़्यादा यूज़ में आती है, ठीक है, बहुत ज़्यादा यूज़ में आती है तो प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा आता है, ठीक है. अब इतना प्रोडक्शन हो रहा है, इतनी यूज़ में आ रही है, तो प्रोडक्शन भी बहुत लार्ज स्केल पे, प्लस भी नॉन बायोडिग्रेडेबल है, तो सम ऑफ दी अदर वेज इज कंट्रीब्यूटिंग इन द इंक्रीज्ड वेस्ट ऑन द अर्थ, इजंट इट, ठीक है. अब क्या होता है ना बच्चों की अगर हम बात करें, देखो ये इसमें हम लोग जो प्लास्टिक्स यूज़ करते हैं, अभी तो खैर काफ़ी सारे इन्वेंशन आ गए हैं, अच्छे अच्छे प्लास्टिक्स की भी कोटिंग्स आ गई हैं अलग अलग, बट देन अगेन प्लास्टिक में कुछ लोग हैं जो यू नो इवन वी डू इट, प्लास्टिक की चीज़ों में अगर हम कोई खाना स्टोर करके रख रहे हैं, ठीक है, तो जो उसमें प्लास्टिक की फॉर्मेशन में कुछ डाइज ऐसी यूज़ होती हैं विच आर टॉक्सिक, विच आर, ठीक है, विच आर टॉक्सिक, जैसे पॉइजनस, ठीक है, उसकी वजह से काफ़ी सारी जो है आपको हेल्थ प्रॉब्लम्स भी आने लग जाती हैं, राइट, ठीक है. इसलिए बोलते हैं ना स्पेशली कि गरम खाने को, कुछ भी प्लास्टिक के बर्तन में, कोई भी प्लास्टिक का यूटेंसिल हो उसमें गरम तो बिल्कुल नहीं लेना चाहिए, राइट. दिस इज द रीजन बिकॉज इट हैज एडवर्स इम्पैक्ट ऑन योर हेल्थ, इजंट इट, सो नेवर डू दैट, ऑलराइट. देन दूसरा इसका जो डिस्पोज करने का, नॉट डिकम्पोज बट डिस्पोज करने का जो वे है वो हम सभी का बहुत वर्स है, हम खुद करते हैं, राइट. कभी हमने एक चिप्स का पैकेट लिया, बिस्किट का पैकेट लिया, ठीक है, एट टाइम्स इट हैपेंस, आई नो मोस्ट ऑफ यू आर नॉट डूइंग इट, बहुत अच्छे बच्चे हैं, अच्छे नागरिक हैं हमारे देश के, राइट. सो यू ऑलवेज यूजिंग पब्लिक डस्टबिन्स, बट जो बच्चे नहीं करते हैं बच्चों, टेक a very very good care of it. We are the people who are responsible for our hygiene, isn't it? Hamare environment acha rahega to hum healthy rahenge, aur hame un janwaron ka bhi dhyan rakhna hai jinko kuch nahi pata hota hai, unko bas lagta hai unko bhook lagti hai, wo kuch bhi kha jate hain, right. So this is one of the major problems which is arising here, isn't it? Ignorance about the disposal. हम लोग को नहीं पता होता है, हम लोग सड़क के आसपास कुछ भी उसको कहीं पे भी throw कर देते हैं, right? So environment pollute हो रहा है वो अलग, animals को भी तो harm है ना, है ना? So we have to take good care. So disposing of non-scientifically by burning or throwing away anywhere, polythene bags thrown carelessly on the roads get into drains and choke them, thereby damaging the sewage systems. होता है ना, बहुत सारा प्लास्टिक इकट्ठा करके क्या करता है, सीवेज को कभी कभी ब्लॉक कर देता है, ठीक है. सीवेज सिस्टम ब्लॉक हो जाएगा तो वहां पे क्या होता है, क्लियरेंस नहीं होता, पानी जमा हो जाता है, सड़ने लग जाता है, उसके बाद वहां पे वाटरबोर्न डिजीजेस, मलेरिया, चिकनगुनिया, बिकॉज ऑफ ऑल दीज इंसेक्ट स्टार्ट्स टेकिंग प्लेसेस, इन इट, राइट. सो अल्टीमेटली क्या हो रहा है बच्चों की, और फिर हम अगर पॉलिथिन बोलते हैं ना जलाना नहीं चाहिए, अगेन क्यों, क्योंकि उसमें से हार्मफुल गैसेस निकलती हैं, तो दिस इज ऑल व्हाट, अ नॉन साइंटिफिक वे ऑफ डिस्पोजिंग इट, ठीक है, विच मस्ट नॉट बी अप्रिशिएटेड, नहीं होना चाहिए. सो दिस इज वन अगेन येट अनादर इशू, ठीक है, जो कि जिसकी वजह से कि प्लास्टिक हमारे लिए एक कर्स की तरह वर्क करता है ना, सबको पता ही है इस बारे में, ओके. सो देन अगेन येट कमिंग टू अनादर पॉइंट, सॉइल को भी डिग्रेड कर रहा है, क्या कर रहा है, डिग्रेड्स द सॉइल बाय रिलीजिंग पॉइजनस सब्सटेंसेज, एंड ऑल्सो पॉइजनस सब्सटेंसेज निकालता है तो क्या होता है बच्चों, सॉइल की फर्टिलिटी खराब होती है, राइट. ह्यूमस पे अफेक्ट जाता है ना, द अपर मोस्ट लेयर ऑफ द सॉइल, राइट, ठीक है. उसके अलावा जैसा ये हमने पॉइंट डिस्कस किया था, जो ये पॉइंट है नेक्स्ट की एनिमल्स की जो है उनकी हेल्थ पे अफेक्ट पड़ता है, दे डाई बिकॉज ऑफ द चोकिंग ऑफ द एलिमेंट्री कैनाल, ठीक है, डाइजेस्टिव ट्रैक्ट, ओके, उसको बोलते हैं, ठीक है ना, तो उसको चोक करता है, तो उनकी क्या हो जाती है अल्टीमेटली, डेथ बिकॉज ऑफ चोकिंग, ऑल राइट, ठीक है. वाटर बॉडीज में अगर हम प्लास्टिक डंप करते हैं, बहुत सारा प्लास्टिक वेस्ट डंप करते हैं, ठीक है, उससे एक्वेटिक लाइफ भी हैम्पर होती है, एक्वेटिक एनिमल्स सफर, दे डाई, इजंट इट. उसके अलावा अगर आप प्लास्टिक बर्न कर रहे हो, ठीक है, डेथ ऑफ मेनी फिशेज योर हाईलाइट, ओके, और बहुत सारे जो एक्वेटिक एनिमल्स हैं उनके लिए खराब है. दूसरा ये प्लास्टिक अगर बर्न कर रहे हो तो टॉक्सिक गैसेस रिलीज होती हैं, दिस इज द पॉइंट वी डिस्कस, बहुत सारी उसकी वजह से क्या हो जाती हैं बच्चों, हेल्थ प्रॉब्लम्स, इजंट इट. सो जी दिस इज समथिंग वेरी बेसिक, हमको इस सबके बारे में पता है, बट इट्स जस्ट दैट वी, व्हाट आर वी डूइंग हियर इज वी आर अगेन रिमाइंडिंग दैट टू आवरसेल्फ, सी, बिकॉज एज एन इंडिविजुअल अगर हम वर्क करना स्टार्ट करते हैं तो सोसाइटी एज यू नो तब जाके सोसाइटी पे कुछ अफेक्ट पड़ता है, इजंट इट. पहले हम चेंज स्टार्ट करेंगे खुद से, है ना, ठीक है.
सो मूविंग फॉरवर्ड, नाउ दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट बच्चों, एज आई सेड कि गवर्नमेंट तो हमारे लिए रूल्स बनाती है, ठीक है, या हमारे लिए बहुत सारे प्रोविजंस करती है जिससे कि हमारा एनवायरनमेंट हेल्दी रहे, इजंट इट, ठीक है, करती है. बट देन अगेन एज एन इंडिविजुअल हमारी क्या क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज है ना. सबसे पहले चेंज स्टार्ट होता है कहाँ से, खुद से, है ना. सो दिस इज व्हाट वी आर गोना स्टडी हियर कि लोगों का रोल क्या होता है वेस्ट मैनेजमेंट में. तो अगर हम फटाफट से यहाँ पे बात करें बच्चों, तो वो ये, सबसे पहले तो वेस्ट का जनरेशन हम रिड्यूस करें, है ना. जो भी हम लोग लाते हैं, यू नो, हमें खुद को पता होना चाहिए कि हम उसको कैसे रिड्यूस कर सकते हैं, राइट, ठीक है. फॉर एग्जांपल, लाइक अगर मैं अपनी बात करती हूँ, एंड इफ आई एम गोइंग एट अ सर्टेन प्लेस, ओके, सो व्हाट आई डू इज आई कैरी माय ओन बैग विद मी, ठीक है, खुद का बैग कैरी करती हूँ. तो वो जिन प्लास्टिक में मुझे उसको रख के देने वाले होते हैं, व्हाट आई डू इज आई ऑलरेडी हैव अ बैग, सो आई कैरी इट डायरेक्टली इनटू इट, ठीक है, एंड घर आके आई वॉश इट इफ समथिंग इज देयर, यू नो, कोई फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स ऐसे हैं जिनको मुझे अगर धोने की जरूरत है, देन आई डू इट दैट वे. सो व्हाट इज हैपनिंग, अगर एक एक इंडिविजुअल भी ऐसे कॉन्ट्रीब्यूशन देता है तो क्या होगा, शॉपकीपर को वो चीजें खरीदनी कम पड़ जाएंगी. अगर शॉपकीपर्स खरीदना कम कर देंगे तो ऑटोमेटिकली क्या हो रहा है बच्चा लोग यहाँ पे, कि जहां से प्रोडक्शन हो रहा है वो ऑटोमेटिकली धीरे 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 जो है काम होने लग जाएगा, isn't it? So see how beautifully can we give our part, can we play our part in environment, isn't it? Everybody must do it, and I am damn sure all my students are gonna start it from very day, isn't it? है ना? So create as less waste as possible, ठीक है, क्या करेंगे बच्चों, create as less waste. Less waste as possible and then reuse, ठीक है, जितना हो सके चीज़ों को हम reuse करेंगे, all right? यानी कि जितना घर पे possible हो आप दिमाग लगाओ यार किस चीज़ को हम कैसे recycle कर सकते हैं, क्या ऐसी कोई चीज़ है जो हम repeatedly लाए जा रहे हैं but हमारे use की नहीं है, ठीक है. So you guys need to work upon it, right? There are many things which you can help in, है ना. उसके अलावा जितने भी पब्लिक प्लेसेस होते हैं ना बच्चों, इनफैक्ट हमारे घरों पे, पब्लिक प्लेसेस पे, आपके स्कूल्स में, ऑफिसेज में, ठीक है, किसी भी कोई भी मॉल हो गया वहाँ पे, राइट, व्हाट यू कैन डू इज हर जगह दो तरीके डस्टबिन्स होने चाहिए, एक ब्लू और एक ग्रीन. ये हम आगे देखेंगे कि व्हाई एम आई टेलिंग यू द कलर स्पेसिफिकली, व्हाई ब्लू, व्हाई ग्रीन, बिकॉज उसमें स्पेसिफिकली हम लोग डालते हैं, एक डस्टबिन में डालेंगे हम लोग बायोडिग्रेडेबल वेस्ट एंड देन एक में नॉन बायोडिग्रेडेबल, ठीक है. बायोडिग्रेडेबल में सारा ऑर्गेनिक वेस्ट आता है, लाइक पील्स हो गए, है ना, और आपके फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स के पील्स हो गए, बाकी फालतू का कचरा, खाना वगैरह सब, है ना. नॉन बायोडिग्रेडेबल में क्या क्या आ जाएगा, आपके पेपर्स हो गए, राइट, ठीक है, और देन आपका प्लास्टिक्स हो गई, ठीक है, कोई मेटालिक अगर कोई सब्सटेंस है वो हो गया, राइट. सो इस तरीके से उससे क्या होगा बच्चों, वी वुड बी इजीली एबल टू डिफरेंशिएट कि ओके दिस इज द बायोडिग्रेडेबल वेस्ट, तो इसको हम लोग को क्या करना है, द नॉन बायोडिग्रेडेबल है तो इसको कैसे ट्रीट करना है, ओके. सो क्या कर सकते हैं हम लोग, कीप सेपरेट गार्बेज बिन्स, keep separate garbage bins for biodegradable and non-biodegradable at homes, offices, schools, etc. ठीक है. दूसरी बात बच्चों, हमेशा ध्यान रखना है कि जो हमारे घरों के बाहर आता है ना, गाड़ी वाला आया घर से कचरा निकाल, जो आजकल का बहुत ही कॉमन सा सॉन्ग है ऑलमोस्ट, तो हमें पता चल जाता है कि ओके, ये हमारी कम्युनिटी का जो है मतलब कबाड़े वाला जो है वो आ गए, राइट, कचरे वाले जो लोग हैं वो आ गए, है ना. सो जैसे ही आपको गाना सुनाई देना, सो व्हाट यू हैव टू डू इज यू हैव टू थ्रो योर डस्टबिन्स पर्टिकुलरली इनटू दैट गाड़ी वाला ओनली, ओके, उन गाड़ी वाले को ही देना है ना. एंड ऑल्सो यू शुड मेक श्योर अगर कोई नीचे रोड्स पे थ्रो कर रहा है, लिटर कर रहा है कहीं पे, सो आपको उनको वहीं पे बोल देना है कि आपको कम्युनिटी के डस्टबिन में ही जो है कचरा थ्रो करना है ना. सो वी कैन बी रियली रिस्पॉन्सिबल सिटीजन्स, इजंट इट, हम लोग बोल सकते हैं, है ना. So this is all we can do. Ensure that the garbage generated in your locality is thrown in the community dustbins. All right. So let us be extremely smart at that, guys. Okay. Never litter the public places. Kabhi bhi public places pe gandaki nahi. Kyun? Because वो ना सिर्फ हमारी health को deteriorate कर रहा है, पूरी society की health भी उससे affect हो सकती है. Getting my point? All right, moving to the next. Excreta of the pet should be disposed of properly.
ठीक है, तो हमारे अगर घरों में पेट्स हैं, ठीक है, अब हम स्ट्रेस का तो ध्यान नहीं दे सकते ना, बट जो हमारे पेट्स हैं जिनको हमने घर में रखा हुआ है, आप पेट डॉग्स, पेट कैट्स और कोई भी अगर आप एनिमल लवर हो, आई एम अ बिग एनिमल लवर, मेरे पास आई हैव टू डॉग्स एट माई प्लेस, ओके, सो यस, किसी दिन हम लोग अच्छे से एनिमल्स के बारे में भी डिस्कशन करेंगे, आई जस्ट लव दैट टॉपिक अलॉट, ओके, ऑलवेज रिमेंबर बच्चों, always love animals, okay, always do, okay, because be a person is an extremely good human agar unke paas sympathy hai, theek hai, in innocent souls ko dikhane ke liye, theek hai, all they could do is they just want your love, that's it, theek hai, to agar aap unke liye kuch acha nahi kar pa rahe ho, at least don't do anything bad for them, ठीक है, एनीथिंग एज इन लाइक उनको उनके ऊपर स्टोन्स थ्रो करना, उन्हें किसी भी तरीके से ट्रबल देना, है ना, और सबसे अच्छा कॉन्ट्रीब्यूशन तो क्या हो सकता है, गंदगी बाहर ना फेंकना, जिससे कि जो हमारी गाय भैंसे है ना वो प्लास्टिक्स ना खाए, उनकी हम जान बचा सकें, कैसे कंट्रीब्यूट करेंगे ऐसे, ओके, सो सेट अप अ सेंट्रल कंपोस्ट पिट फॉर कंपोस्टिंग बायोडिग्रेडेबल वेस्ट इन योर लोकैलिटी, सेंट्रल कंपोस्ट पिट, अब देखो हमने कंपोस्टिंग के बारे में पढ़ा था ना बच्चों, सो व्हाट कैन बी डन इज कि सोसाइटीज में एक सेंट्रल कंपोस्ट पिट बन जाए, ठीक है, तो उससे क्या होगा, मन्योर भी बन जाएगा, इजंट इट, एंड अल्टीमेटली वो एनवायरनमेंट में क्या होगा, हेल्प करेगा, कचरा नहीं होगा, है ना, सो सी कितने सारे वेस्ट मेथड्स होते हैं वेस्ट को डिस्पोज करने के लिए, सी, और हमेशा गंदगी बुरी नहीं होती, है ना, सो दिस इज व्हाट वी हैव लर्नड अभी तक, है ना, कितना सारा यू नो वी कैन रिसाइकल, वी कैन रीयूज, सो या ऑल दैट, मूविंग अहेड नाउ, ये तो रहा बच्चों अपना जो था अभी हमने पढ़ा, बट इंडिविजुअल हम लोग इंडिविजुअली क्या उसमें एक पॉजिटिव चेंज ला सकते हैं, कैसे ला सकते हैं खुद से, राइट, अभी हम लोग ये देखेंगे कि हमारी जो कॉरपोरेशंस हैं, ठीक है, जैसे कि हमारी म्यूनिसिपल कॉरपोरेशंस होती हैं, या फिर गवर्नमेंट एनजीओज, गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं, देन आपके नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं, लाइक एनजीओज हो गए, ठीक है, सो बेसिकली इनके बारे में कि ये कैसे कैसे हेल्प आउट करती हैं, ठीक है, या कर सकते हैं, पहली बात तो ये सूटेबल मेजर्स लें जिससे कि लिटरिंग जो है उसको प्रिवेंट किया जा सके, जैसे कि अगर कोई भी किसी भी पर्टिकुलर प्लेस पे, ऑर्गेनाइजेशन पे ज़्यादा कचरा हो रहा है और दे आर नॉट फॉलोइंग द रूल्स, दे आर नॉट हैविंग प्रॉपर डस्टबिन्स फॉर बायोडिग्रेडेबल, नॉन बायोडिग्रेडेबल, ओके, किसी भी स्कूल में नहीं है या फिर किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में नहीं है, तो इसका प्रॉपर चेक किया जाए, ओके, अगर चेक हो, एंड देन उसके लिए फाइन का भी प्रोविजन होना चाहिए, लाइक अगर आपने नहीं रखा है तो यू विल बी गेटिंग पेइंग अ फाइन ऑफ इतना इतना मनी या वट एवर इट इज, तो इस तरीके के अगर कुछ स्ट्रिक्ट मेजर्स लिए जाएंगे, ठीक है, उससे काफी हद तक जो है सोसाइटी में वेस्ट मैनेजमेंट में बहुत बहुत ज्यादा क्या होगा बच्चों, हेल्प होगा, राइट, सूटेबल मेजर्स टू प्रिवेंट लिटरिंग, ऑलराइट, यस माय हाइलाइटर, ठीक है, देन उसके अलावा हमें ये ध्यान देने की जरूरत है, ये बॉडीज जो है किसको लुक ओवर करेंगी, कि जो बर्निंग ऑफ वेस्ट है, ठीक है, बर्निंग ऑफ वेस्ट है जो ऐसा कचरा जिसको जलाया जा सकता है, ठीक है, अब बच्चों जलाया अगर हम किसी कचरे को रहे, तो पहली बात तो अगर ज्यादा बड़े स्तर पे, यानी कि ज्यादा बड़े स्केल पे, ऑल राइट, इफ यू आर बर्निंग सच वेस्ट एंड ऑल, सो व्हाट कुड बी द डिसएडवांटेज, द वेरी फर्स्ट बीइंग कि बाकी जगहों पर आग लगने का खतरा है, राइट, सो जलाए अगर उस वेस्ट को, तो ध्यान दें कि उसका जो वो किसी हैबिटेट के आसपास ना हो, हैबिटेट मतलब कि जहां पे लोग रह रहे हो, जहां पे किसी चीज की बसावट ना हो, ठीक है, लाइफ एग्जिस्ट ना करती हो आसपास एटलीस्ट, ठीक है, उसका ध्यान दें, ठीक है, ओपन हैबिटेट्स में नहीं होना चाहिए, या फिर नियर किसी भी ओपन जगह, या फिर इस तरीके से जैसे कि एनवायरनमेंट भी पोल्यूट ना हो, प्लस कहीं पर भी आसपास आग लगने का खतरा ना हो, ओके, देन इंश्योर प्रॉपर डिस्पोजल ऑफ वेस्ट जनरेटेड फ्रॉम द कंस्ट्रक्शन ऑफ बिल्डिंग्स एक्सेट्रा, ठीक है, अगर देखो कहीं पर भी बहुत बड़े लेवल पे कंस्ट्रक्शन हो रहा है, कोई स्कूल बन रहा है, कोई घर बन रहा है, तो बच्चों उस केस में क्या होता है ना, बहुत वेस्ट जनरेशन होता है, सो दे कैन इंश्योर दैट थिंग कि वो जो वेस्ट जनरेशन है उसका प्रॉपर डिस्पोजल रहे, ठीक है, हमें ध्यान देने की जरूरत है, ठीक है,
दूसरा जो स्ट्रे एनिमल्स हैं, ठीक है, वी शुड टेक केयर कि भाई बहुत ज़्यादा अगर वो लोग जो हैं बहुत ज़्यादा थोड़ा मतलब दे शुड बी कंट्रोल्ड, इफ कहीं पर कोई प्रॉब्लम है यू नो एट टाइम्स हैपन्स लाइक बहुत ज़्यादा एनिमल्स जो हैं एजिटेट हो जाते हैं, ठीक है, तो दैट्स अ हार्म टू ह्यूमंस एज वेल, उसके ऊपर ध्यान देना ज़रूरी है, ठीक है. अगर वो वहाँ पर बहुत ज़्यादा कचरा फैला रहे हैं उनको किसी सेफ प्लेस पर लेके जाना या फिर ऐसे प्लेस पर लेके जाना, किसी शेल्टर होम में लेके जाना जहाँ पर ये इशूज़ ना हो, या फिर उनका हैबिटेट ही उस जगह से सेपरेट कर देना जिससे कि ह्यूमन लाइफ भी इनडायरेक्टली अफेक्ट ना हो. ऑलराइट, देन क्रिएट अवेयरनेस एंड एडुकेट पीपल अबाउट द प्रैक्टिस ऑफ 4R. दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. बच्चों, वेस्ट मैनेजमेंट में वन ऑफ द वेरी इंपॉर्टेंट रोल किसी का अगर हो सकता है वो है 4R, रिड्यूस, रीयूज, रिसाइकल एंड रिकवर. ऑलराइट, दिस इज समथिंग यू हैव ऑलरेडी स्टडीड इन द लास्ट लेक्चर आई, सो उससे काफी ज्यादा हमें हेल्प मिलता है इन वेस्ट मैनेजमेंट. ऑलराइट, सो ये हमारा क्लास था ऑल ओवर ऑन वेस्ट मैनेजमेंट. ऑलराइट, सो आई रियली होप दैट यू मस्ट हैव एंजॉयड द लेक्चर. आपको समझ में आया होगा बच्चों, इसमें बहुत बेसिक था, इट वाज नथिंग ऐसा कि हम बहुत हाइप करें बहुत ज़्यादा कि मुझे वैसे तो वैसे कुछ है नहीं उसमें समझ नहीं आया, बट स्टिल अगर आपको नहीं आता है समझ में, वी आर ऑलवेज ओपन टू योर क्वेरीज, योर सजेशंस, योर फीडबैक्स. ऑलराइट, एंड अगर आपको ये लेक्चर अच्छा लगा हो, ठीक है, तो मुझे बताइएगा ज़रूर. बाकी जो है लास्ट में हमारे कुछ बहुत ही इजी से पॉइंट्स बचते हैं, एंड जस्ट कैन इंश्योर प्रॉपर मैनेजमेंट ऑफ वेस्ट एंड क्रिएट अवेयरनेस इन पब्लिक. ठीक है, सेम पब्लिक अवेयरनेस, यानी कि लोगों को उस चीज़ के लिए मोटिवेट करना, व्हाट ऑल कैन बी डन. ठीक है, अवेयरनेस. All right, this is important. Just a minute, I'll just take the highlighter. ठीक है, ठीक है ना, in public. दूसरा, ये ध्यान देने की जरूरत है, आई थिंक ये लास्ट लेक्चर में भी हमने देखा है कि जो भी इंडस्ट्रीज से वेस्ट जनरेट हो रहा है वाटर बॉडीज में, जाके इनको पोल्यूट ना करे. ठीक है, और सबके लिए जो है हमने देखा था ना कि दो तरीके के गार्बेज बिन्स होने चाहिए. राइट, कितने तरीके के? दो तरीके के, जो मैंने आपको बताया था अबाउट द ब्लू एंड द ग्रीन बिन. देखो इस तरीके का होता है, ठीक है, देखो ऐसा होगा आपको जहां पे भी ब्लू कलर का बिन है ना बच्चों, दैट इज फॉर ऑल द वेस्ट विच कैन बी यूज अगेन, यानी कि इस तरीके का वेस्ट विच कैन बी यूज अगेन, जैसे कि प्लास्टिक्स हो गए, मेटल्स हो गए, ग्लासेस रिसाइकल कर सकते हैं. ठीक है, उसके बाद आता है आपके ग्रीन बिन्स. ठीक है, जहां पे जो भी वेस्ट जिसमें ऑर्गेनिक वेस्ट होता है, ठीक है, जिसमें ऑर्गेनिक वेस्ट होता है जैसे कि आपके प्लांट्स एंड एनिमल्स के प्रोडक्ट्स. ठीक है, यानी कि प्लांट्स एंड एनिमल्स के प्रोडक्ट, घरों से हमारे जो भी कचरा निकल रहा है, ठीक है, कलेक्टिंग वेस्ट फ्रॉम द किचन और प्लांट्स एंड एनिमल प्रोडक्ट्स, उसमें हम लोग ग्रीन में डालेंगे, ब्लू में वो जिसको हम वापस रीयूज कर सकते हैं, प्लास्टिक, मेटल एंड ग्लास. ठीक है, और यहाँ पे प्लांट्स एंड एनिमल से जो कचरा निकला है हमारे घरों से वो. ठीक है, तो इस तरीके के दो कलर के डस्टबिन हम यूजुअली जो है गवर्नमेंट कर सकती है कि हर जगह ऐसी चीजें प्रोवाइडेड हो. हमें पता होना चाहिए कौन से डस्टबिन में क्या थ्रो करना है. राइट, वुड रियली हेल्प आउट. ओके, सो एनीवेज दिस वॉज द lecture all about. If you like it, do hit that like button. If you like me, do hit that like button. Okay, and I'll be here with some more interesting videos in biology. Okay, so stay tuned. Till then, you can just subscribe to the channel of TTB. In case if you haven't, hit that bell icon. All right, then you can also share. Okay, do share this video with others if you feel, and specially बच्चों अपने family groups में भी आप इसको share कर सकते हैं. ठीक है, because I think ये more like हमारा पढ़ने का chapter तो है ही, दूसरा ये एक awareness video भी आप इसको बोल सकते हो. ठीक है, क्योंकि waste production and management must be known to all. ठीक है, तो as an awareness हम इसको spread कर सकते हैं, and if you want then you can just share it to your family groups as well. All right, not only to your friends. So anyways, thank you so much, I'll see you soon. Bye-bye.